दोस्तों ये लड़का पैसा गिनता होता है और तभी पीछे से लड़की आके देखने लगती है और लड़की इतना पैसे देख के बड़ा खुश होती है और लड़का कटी हुई पेटी में पैसे रखने लगता है और लड़का कटी हुई पेटी में पैसे नहीं रखता और लड़का पेटी में पैसे नहीं आगे वाले बर्तन में पैसे रखने लगता है। दोस्तों वीडियो के एंड में कुछ ऐसा होता है, आप भी देख के बेहोश हो जाओगे। और इससे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तभी लड़की कहती है लाओ पेटी मैं रखी आती हूँ और लड़का भी खुशी खुशी पेटी दे और लड़की घर पेटी खोल कर देखती है तो लड़की का हाल ये होता है।